अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। उम्मीद करती हैं जी आप लोग सब लोग अपने घरों में खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है जी मैं भी खैरियत से हूँ। तो जी आज का ब्लॉग मैंने स्टार्ट किया था तकरीबन दोपहर से, क्योंकि एक दिन रह गया, महद के स्कूल स्टार्ट होने वाले हैं। तो बस फिर मैं बैठ गई थी, काफ़ी दिन हो गए थे समर पैक पे काम नहीं हुआ था। बस वही बात है, जब स्टार्टिंग पे ही काम किया था और उसके बाद फिर उसको छोड़ दिया था। तो मैंने कहा एक दिन रह गया महद का स्कूल स्टार्ट होने में, तो ऐसा करते हैं जो भी अपने काम थोड़े बहुत रह गए हैं उसको वाइंड अप कर लेते हैं। महद भी मुझे बार बार कह रहा था कि मामा मेरा जो थोड़ा बहुत काम रह गया है, जो आपने करवाने वाला है उसको थोड़ा सा मुझे कंप्लीट करवा दें। तो बस फिर मेरे पास अभी टाइम फ्री था। वीकेंड पे फिर आपको पता है और बहुत से काम स्टार्ट हो जाते हैं, जैसे कि आपने एक मशीन लगानी होती है, किचन के और काम होते हैं, घर के छोटे छोटे काम बहुत हो जाते हैं। तो बस ये था कि मैं कपड़े वगैरह वॉश करके फ़्री हो चुकी हुई थी और नाश्ता वगैरह किया। हस्बैंड ऑफ़िस चले गए थे, तो मैं और महद बैठ गए थे। तकरीबन 1 घंटा मज़ीद हम लोग बैठे और पढ़ाई वगैरह की और जो काम करने वाला था उसको वाइंड अप किया। तो बस आप लोग बताएं, आप लोगों के बच्चों के स्कूल स्टार्ट हो गए हैं। कुछ शॉपिंग भी करने वाली रहती थी, बस फिर हम वीकेंड पे वो गए थे। व्लॉग मैंने नहीं बनाया था, क्योंकि मैं जो हूँ ना व्लॉगिंग बिल्कुल छोड़ने वाली हूँ। मतलब छोड़ने वाली नहीं हूँ, ये डिसाइड कर लिया कि मैं आपके साथ रेसिपीज़ वगैरह शेयर कर दिया करूँगी, जो भी मैं बनाया करूँगी आपके लोगों के साथ ज़रूर शेयर किया करूँगी। लेकिन व्लॉगिंग आई थिंक मेरे पास ना कोई ख़ास कंटेंट नहीं होता। डेली बेसिस पे आपको घर की ही रूटीन दिखाना, और मुझे कोई ख़ास एक्टिविटी तो घर की होती नहीं है। मतलब अब तो माशाल्लाह से महद भी स्कूल जाना स्टार्ट हो गया है। वो तकरीबन 2:30-3 बजे तक वो स्कूल से आता है। मैं घर पे अकेली होती हूँ, तो घर में अकेले इंसान की क्या ही ख़ास रूटीन हो सकती है। बस मेरी अपनी पर्सनल कुछ काम होते हैं, मेरे कुछ अपने पर्सनल मैंने काम स्टार्ट किए हैं वो होते हैं। तो बस फिर उसकी मुझे नहीं लगता कि कोई वीडियो बना के मैं आपके साथ कोई ख़ास कंटेंट जो है वो शेयर कर पाऊँ। तो बस फिर यही है कि मैं आप लोगों के साथ इंशाल्लाह रेसिपीज़ के हवाले से ज़रूर जुड़ी रहूँगी। मेरी कोशिश है कि मैं आप लोगों के साथ रेसिपीज़ वगैरह जो है वो शेयर किया करूँ। अच्छी से अच्छी रेसिपी जो जल्दी बन जाने वाली हो, कम बजट में हो, और आप लोगों को जो है ना उससे फ़ायदा हासिल हो। तो जी शायद हो भी सकता है कि ये मेरा लास्ट व्लॉग हो भी सकता है कि कुछ व्लॉग मेरे और भी आएँ। तो ये है कि अभी मैं कुछ 100% श्योर नहीं हूँ, लेकिन ये है कि मे बी आप लोगों के साथ ये मेरा लास्ट व्लॉग ही हो। अच्छा जी, उसके बाद मैं महद को पढ़ाने के बाद फ्री हो गई थी, और क्योंकि मैंने एक दिन आप लोगों के साथ पहले शेयर किया था, मतलब लास्ट व्लॉग में मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए थे, मैंने कबाब बनाए थे। क्योंकि मैंने उसके बाद कोई वीडियो नहीं बनाई थी, लेकिन उसके साथ ही के ये क्लिप थे, तो मैंने कहा चलें आप लोगों के साथ शेयर कर लेती हूँ। वही बात आ जाती है कि मेरे पास कोई ख़ास इतना कंटेंट नहीं होता कि मैं हर काम की वीडियो बना के आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करूँ। तो बस फिर जो ख़ास चीज़ें जो आपको दिखाने वाली हो सकती हैं, तो फिर मैं वही आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करती हूँ। तो यहाँ पे फिर मैं आ गई थी, मैंने कहा चलें अभी मेरे पास टाइम है। ये भी आप लोगों के पास बहुत टास्क होता है कि कबाब बनाना, तो मतलब उसका बैटर बनाना आसान होता है मेरे लिए। उसके लिए कबाब की शेप देना और उसको बना के फ्रीज़ करना और उसको फिर दोबारा से उसकी पैकिंग करके रखना, ये थोड़ा-सा मेरे लिए ना लेंथी काम हो जाता है। तो फिर ये कि मैं इसके लिए एक टूल लेकर आई थी, आप लोगों के सामने मैं शेयर कर रही हूँ। पहले तो ना मैंने बिल्कुल भी इसको, मुझे लगा कि ये बिल्कुल भी काम का नहीं है, क्योंकि पहले मैंने 1-2 दफ़ा इसके साथ कबाब ट्राई किए हैं। बिल्कुल भी मुझे इसका रिज़ल्ट जो है वो पसंद नहीं आया। हाँ, ये है कि इक्वली आपकी जो है ना कबाब की जो क्वांटिटी होती है वो ज़रूर आ जाती है, मतलब आपके कबाब के साइज़ एक जैसे ज़रूर आते हैं। लेकिन मुझे ऐसा लगता था कि कबाब की शेप नहीं अच्छी आती है। लेकिन इस दफ़ा जो है ना मैंने थोड़ा-सा अपना दिमाग इस्तेमाल किया और मैंने कहा इसको ऐसा करते हैं थोड़े से। अच्छा, मैंने पहले लास्ट टाइम पे इसके बीच पे एक दफ़ा मैंने इसके बीच पेपर लगाया था, और एक दफ़ा पे मैंने जो है वो बटर पेपर भी लगाया था। वो भी ना चिपक जाता है, यानी क्योंकि मैं जो बनाती हूँ कबाब, वो थोड़े से मॉइस्चर उसमें होता है, मतलब ज़्यादा हार्ड नहीं होता। तो जिसकी वजह से ना वो चिपक जाते हैं। तो पहले तो मैं ऐसे ही कबाब बनाने लगी थी हाथ के साथ ही, तो फिर मैंने कहा नहीं, आज इस टूल को एक दफ़ा फिर यूज़ करके देखते हैं। अगर नहीं, अभी भी मेरे मर्ज़ी का रिज़ल्ट नहीं आया, तो इसको उठा के मैं बाहर फेंक दूँगी। ख़ैर इसका इसने मुझे इस दफ़ा रिज़ल्ट दिया, शायद इसको समझ लग गई कि नहीं ये तो मुझे बाहर फेंकने वाली हैं, तो मैं इन रिज़ल्ट दूँ, अदरवाइज़ ये होगा कि ये मुझे बाहर फेंक देंगी। तो फिर ये है कि मैं बस थोड़ी-थोड़ी ऑयलिंग करती गई ब्रश के साथ, और साथ-साथ जो है वो थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में कबाब की लेकर, और इसको जो है इजीली बड़ी जल्दी से जो है वो सारे कबाब जो हैं वो बन के रेडी हो गए थे। और फिर मैंने ये था कि पहले मैंने सबसे पहले ना हमेशा
प्लेट पे या जो भी ट्रे वगैरह होती है उस पे ऑयलिंग कर लेती हूँ। उससे ये होता है कि बाद में जो है ना उसको डीमोल्ड करना जो है ना बड़े आसानी से ये हर चीज़ अलग अलग हो जाती है। तो बस ये यहाँ पे महद आ गया था, वो मुझसे पूछने के लिए कि वो मुझे कहता है मामा मुझे कबाब बना दें साथ में और रोटी बना दें। दोपहर का टाइम था, तो बस ये कि मैंने 2 के घंटे के लिए उनको फ्रीज़र में रख दिया था और ये बड़े अच्छे से ना ज़्यादा हार्ड नहीं होने देने। बस ये है कि वो थोड़ा-सा जो है वो मतलब जैसे टाइट पोजीशन में इनकी आती है ना, तो फिर मैंने इनको जो है वो बॉक्सेस में डाल के जो है वो रख दिए थे। ये कि मेरे लिए बहुत आसानी हो जाएगी महक की, क्योंकि स्कूल स्टार्ट है लंच में, फिर ये मुझे टेंशन नहीं होती। फिर मैंने नगेट्स भी बना के रखे थे, उसकी रेसिपी मैं नहीं रिकॉर्ड कर पाई। बस वही बात आ जाती है ना, इतना बिजी शेड्यूल होता है। सम टाइम ये होता है कि जब जो काम आपका 10 मिनट का होता है ना, वीडियो बनाने के चक्करों में ना पूरा घंटा लग जाता है। हर चीज़ आपको देखनी पड़ती है, लाइटिंग, उसका एंगल सेट करना पड़ता है, फिर रिकॉर्ड करना पड़ता है, क्लोज़ करना पड़ता है। बस ये सारी चीज़ें होती हैं, फिर बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग काम हो जाता है। तो फिर मैंने कहा इंशाल्लाह मैं, क्योंकि अब टाइम लाइन पे मैंने सारी चीज़ें सेट कर ली हुई हैं, और फिर मैं इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप जो भी रेसिपीज़ होंगी वो मैं आपके साथ जो है वो शेयर करती जाऊँगी। तो आज एक और टॉपिक पे भी बात करनी थी, तो मैंने कहा शायद मे बी ये मेरा लास्ट व्लॉग हो, तो मैं इस पे बात कर लेती हूँ। बहुत से लोगों का कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर देती हूँ। थंबनेल पे भी आप लोगों ने देख ही लिया होगा, पढ़ लिया होगा कि मैं किस टॉपिक पे बात करना चाहती हूँ। मैं बात करना चाह रही हूँ कि आप लोगों अक्सर जो है वो नेट जब यूज़ कर रहे होते हैं, फेसबुक यूज़ कर रहे होते हैं या टिकटॉक पे या कुछ ऐसे जोन सी भी ये साइट्स हैं, यूट्यूब हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, यहाँ पे बेतहाशा जो है वो वर्क एट होम का आपको इस तरीके के जो है वो मतलब देखने को मिलता है कि जी आप घर बैठे इतने पैसे कमा सकते हैं, ये कर सकते हैं, वो कर सकते हैं, लाखों रुपया आप महीने का कमा सकते हैं, बस थोड़ी सी एफर्ट करें। नो मतलब आपने कुछ इन्वेस्ट नहीं करना। और फिर मैं देख रही थी कि हमारे मुल्क के जो मशहूर तरीन लोग हैं वो भी इस चीज़ को बहुत प्रमोट कर रहे हैं कि जी घर से बैठ के आप जो है वो अर्न कर सकते हैं। अब अर्न करना कोई भी मुश्किल नहीं है, बस आपके पास एक मोबाइल हो तो आप घर बैठे ही जो है वो लाखों रुपया कमा सकते हैं। भाई अगर ये सब कुछ होने लगे तो हमारे मुल्क से गुर्बत ख़त्म हो जाए, हमारे मुल्क में महंगाई ख़त्म हो जाए, हमारे मुल्क के और जो मसाइल हैं वो ख़त्म हो जाएं। यकीन करें इन कामों के पीछे मैंने कई ऐसे प्लेटफॉर्म थे जहाँ पे मैंने पहले इन्वेस्ट भी किया और मेरे पैसे डूबे भी। और उसके बाद फिर ऐसे कई लोग हैं जो आपको 5-5 10-10 दिन की ट्रेनिंग देते हैं, फिर आपको होमवर्क देते हैं, आपको एट अ टाइम मतलब बिल्कुल टाइम पे आपको उसको सबमिट करवाना होता है। सब कुछ मैंने करके देखा है। यकीन करें मुझे जो जो काम जिस ने बताया या मेरी नज़रों के सामने से गुजरा, मैंने सब के सब वो काम ट्राई करके देखे हैं। एक काम तो ऐसा था कि मैंने वो काम 1 महीना करके दिया उनको। पूरा 1 महीना किया, स्टार्टिंग पे उस पे इन्वेस्ट भी किया, जितना मैं कर सकती थी। उनकी कुछ पॉलिसीज़ थी, सारी पॉलिसीज़ को मैंने फ़ॉलो किया और सब कुछ किया। और बाद में जी उन्होंने कहा जी आपने हमारा टारगेट अचीव नहीं किया, टारगेट अचीव करेंगी तो ही आपको जो है वो पेमेंट मिलेगी, और पेमेंट भी आपको इस तरह नहीं मिलेगी। मतलब उनकी ये चीज़ें वो स्टार्टिंग में बताते ही नहीं हैं। इतना फ्रॉड और इतनी फेक ये सारी आईडीज़ होती हैं। सारे अपने चैनल को ग्रो करने के लिए, अपने आप को मतलब अपने ना मतलब फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए, या आप कुछ भी समझ सकते हैं, कुछ भी समझ सकते हैं। इस कदर झूठ है यूट्यूब पे, आपके इंस्टाग्राम पे, टिकटॉक पे, फेसबुक पे, इस कदर झूठ है। यकीन करें कि मैं कहती हूँ कि अब कोई मुझे कहेगा ना कि भाई कोई वर्क एट होम का आपके लिए जॉब आई है, तो मैं कहूँगी ये सरासर फ्रॉड है। कोई ऐसा काम नहीं। हाँ, मैं चैलेंज करती हूँ, अगर कोई ऐसा काम है तो वो मुझे कमेंट में आके ज़रूर बताए कि हाँ भाई ऐसा कोई काम है। तो ये कि मैंने कई ऐसे काम किए जो मैंने अपने हस्बैंड से भी शेयर नहीं किए, और उनके साथ शेयर ना करके वो कहते हैं ना कि अगर आप अपने किसी करीबी से कोई चीज़ छुपाते हैं तो उसमें भी आपको घाटा होता है, तो वो चीज़ कहीं ना कहीं निकल कर आ जाती है। तो फिर वही बात आ जाती है। मैं कहती हूँ फिर मतलब मुझे ऐसे कई काम थे जो मुझे करने नहीं आते थे। मैंने वो काम सीखे, मैंने ट्रेनिंग ली, बाकायदा ट्रेनिंग ली, फिर मैं उस पे पर वर्क करती थी घंटों घंटों। मैंने जो काम 1 महीना किया था ना, आप उसके लिए सोचे मैं सिर्फ टोटल पूरे दिन में 2 घंटे नींद लिया करती थी। ये तकरीबन 1 साल पुरानी बात है, तब मैं यूट्यूब पे नहीं आई थी, मैं तब की ये बात कर रही हूँ। मैं अच्छी तरह से जो है वो खज्जल ख़राब हो के ये वर्क एट होम के ऊपर, उसके बाद ही मैंने सोचा था कि मैं यूट्यूब पे आऊँगी। और यूट्यूब वाले भी क्या कर रहे हैं मेरे साथ कि भाई आप लोग सब्सक्राइब करते हैं,
मैं सोच रही थी कि 300 शायद इसी हफ्ते में हो जाएंगे, तो चलें कोई सेलिब्रेट करेंगे हम लोग। लेकिन आप लोग क्या करते हैं, सब्सक्राइब करने के बाद 2-3 दिन गुजरते हैं, शायद मेरी आपको कोई बात पसंद नहीं आती है। अगर भाई बात पसंद नहीं आती है तो आप कमेंट में बता सकते हैं कि भाई आप बोलती अच्छा नहीं है, आप पकाती अच्छा नहीं है, आपके भाई व्लॉग में देखने को कुछ नहीं है। आप इस तरह की जो बातें हैं वो मुझे बता सकते हैं, मैं आप लोगों की हर बात का जवाब भी दूंगी। लेकिन ये कि आप अनसब्सक्राइब बिला वजह किसी बात के आप अनसब्सक्राइब करके चले जाते हैं। अगर आपने अनसब्सक्राइब करना भी है तो कम से कम उसका मुझे रीज़न बता दिया करें। बस फिर इन्हीं चीज़ों से मैं डिसहार्ट हो चुकी हूँ कि भाई तकरीबन मेरी मतलब 1 साल तकरीबन होने वाला है मुझे, क्योंकि नेक्स्ट मंथ मेरे बेटे की बर्थडे, और उसकी बर्थडे के बाद ही मैंने ये डिसाइड किया था कि मैं जो है वो क्या कहते हैं, अपनी व्लॉगिंग स्टार्ट करूँगी, अपना एक चैनल स्टार्ट करूँगी, जो कि काफ़ी अरसे से एक टाइमलाइन पे था मेरा कि मैं स्टार्ट करूँगी। फिर कुछ चीज़ें थी जो मतलब बीच में कहते हैं ना रुकावटें आ रही थी। तो सम टाइम होता है कि कुछ रुकावटें होती हैं, शायद अल्लाह की तरफ से वो इशारा होता है। हम लोग नहीं समझ पाते, हम लोगों की मतलब नाअहली कह लें, कम अक्ली कह लें कि अल्लाह की तरफ देखें, अल्लाह खोल-खोल के नहीं बताता, आपको अपनी अक्ल खुद यूज़ करनी पड़ती है। अल्लाह की तरफ से एक छोटा सा इशारा ही होता है कि ये काम शायद आपके लिए नहीं है। और शायद ये वाक़ई मतलब मेरे पूरी फ़ैमिली में, पूरे ख़ानदान में कभी किसी ने इस तरीके से व्लॉगिंग तो दूर की बात है, कोई इस तरीके से आके अपने आप को प्रमोट करने की कोशिश नहीं की है, अपने आप को आगे लाने की कोशिश नहीं की है। तो मैंने यहाँ पे आने का फ़ैसला सिर्फ़ इसीलिए किया था कि मुझे लगता था कि मैं यहाँ पे आके बेहतर तरीके से चीज़ें सिखा सकती हूँ, बता सकती हूँ, डिबेट कर सकती हूँ, बोल सकती हूँ। तो इसीलिए मैंने डिसाइड किया कि भई अगर मेरे अंदर थोड़ा बहुत भी स्किल है तो मैं क्यों ना लोगों को दिखाऊँ और लोगों को ये बताऊँ कि मतलब अपना आप मनवाने की मैंने कोशिश पूरी की थी। लेकिन ये है कि वही बात है, कुछ चीज़ें मैंने देखा है यूट्यूब पे ना, आपको ऐसे नहीं मिल जाती, फ़ेम आपको ऐसे नहीं मिल जाता। हमारे मुल्क में चीज़ें ऐसे ही नहीं पड़ मिल जाती हैं। बाहर के ममालिक होता, बाहर की चीज़ें होती हैं ना, वहाँ पे आपकी मेहनत का फल आपको दिया जाता है, मिलता है। और यहाँ पे तो लोग ना एक-दूसरे से हसद करते हैं, अगर वो अच्छा खा रहा है तो फिर हम कहते हैं हम उसका वो खाया हुआ भी छीन लेते हैं। तो यहाँ पे जो है ना, लोग किसी की खुशी में खुश नहीं होते हैं, दूसरों को देख के जलते हैं, सड़ते हैं, कुढ़ते हैं। लेकिन ये है कि मैंने जितना अपना बेस्ट देने की कोशिश की, क्योंकि मैं एक हाउसवाइफ़ हूँ, और हाउसवाइफ़ की एक क्या ही रूटीन होती है वो सभी जो है वो जानते हैं। जो हाउसवाइफ़्स हैं, जो मेरे व्लॉग्स देखती हैं, वो सभी जानती होंगी कि कैसी आपकी एक रूटीन हो सकती है। तो बस फिर इसी वजह से जो था वो मैंने क्या किया कि मैंने डिसाइड किया मैं आप लोगों के साथ जो है वो अपनी जो एक बेसिक चीज़ है ना मेरे अंदर, जो स्किल है, बस मैं वहीं तक कर अपने आप को रिज़र्व रखूं, ना कि मैं आपके साथ इधर-उधर की जो बातें हैं वो करूं। शायद मेरी उन्हीं बातों में से किसी को मेरी कोई बात पसंद नहीं आती है, जिसकी वजह से वो मुझे लोग ज़्यादा सब्सक्राइब नहीं कर पाते हैं, मेरी वीडियो को ज़्यादा लाइक नहीं कर पाते हैं। तो बस इसी वजह से आके मैंने यही डिसाइड किया, और मैंने काफ़ी सोच विचार के बाद यही डिसाइड किया कि मैं व्लॉगिंग नहीं करूँगी। मैं बस अपने आप को सिर्फ़ ये कि रेसिपीज़ के हद तक जो है वो महदूद करूँगी। उसके ऊपर भी मेरे पास अगर कोई मतलब अच्छा रिस्पॉन्स ना आया, तो फिर यही होगा कि फिर उसके बाद मेरे पास एक थर्ड ऑप्शन है। मैंने अभी 2-3 रास्ते रखे हुए हैं। मैं लास्ट बिल्कुल नहीं है। हाँ, ये वाला चैनल ज़रूर बंद हो जाएगा अगर मेरे कुकिंग के ऊपर भी कोई ख़ास रिस्पॉन्स ना आया तो। तो ख़ैर बातें तो कहीं की कहीं निकल गई, तो बात हो रही थी वर्क एट होम की। तो ये था कि मैं आप लोगों को मशवरा दूँगी, अगर तो कोई ऐसा सोच रहा है तो बिल्कुल भी ऐसा मत सोचिएगा। कहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं तो बिल्कुल भी ऐसा इन्वेस्ट मत कीजिएगा। हाँ, आपके पास बहुत खुला पैसा है और तो आप आज़माना चाहते हैं अपने आप को, तो फिर वो आपकी अपनी मर्ज़ी है। मेरी कोशिश यही है कि मैं जिस एक्सपीरियंस से गुज़री हूँ वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। अगर आप लोगों के पास कोई ऐसा काम है जो ऑथेंटिक है तो वो ज़रूर मुझे बताइएगा, ताकि मैं भी देखूँ कि वाक़ई में, या मुझे सब लोग फ्रॉडिये मिले हैं। मैं तकरीबन कम से कम भी 30-40 लोग ऐसे हैं जिनको मैं आज़मा चुकी हूँ। तो मेरे ख़्याल से कहते हैं कि आज़माने के लिए 4-5 लोग ही काफ़ी होते हैं, आपको उस रास्ते से हट जाना चाहिए। लेकिन जो है वो मेरे नज़रों के सामने से अभी भी ऐसे बहुत से काम हैं कि भई अगर आप फ़ारिग बैठे हैं तो ये काम कर लें, अगर आप महीनों में इतने पैसे कमाना चाहते हैं तो भई ये काम कर लें हमारे साथ, बस 10 मिनट का काम है, ये करना है, वो करना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये कि ये सब फ्रॉड है, सब फेक है, इसके पीछे बिल्कुल भी मत लगिएगा। मेरा काम आपको बताना है, आगे आप लोगों की मर्ज़ी है, आप उसको फ़ॉलो करें या ना करें।
लेकिन ये कि मेरा काम था, मैंने कहा चलें जो मेरे पास एक छोटी सी बात है, और बहुत से लोग मैं देख रही हूँ। मैं 2 दिन पहले की बात ही है कि मैं इसी तरह एक चीज़ देख रही थी, कि मैंने कहा मुझे लगा, मुझे फिर वही बात आ जाती है ना, आपके दिमाग के किसी एक कोने पे ये चीज़ आपको तंग कर रही होती है कि यार ये, मुझे लगता है ये बंदा सही बात कर रहा है, पता नहीं क्यों मेरा दिल कह रहा है, हालांकि होता वो भी फ्रॉड ही है। फिर मैंने उसके साथ, बंदे के साथ सारी बात ही चलाई जी। उसने फिर कहा जी आप जब उसने मुझे अगली कहानी सुनाना शुरू की ना, तो फिर बस मैं वहीं पे समझ गई कि भाई ये बंदा भी जो है ना वो भाई फेक ही है। तो फिर मैंने कहा कि यार क्यों ना इस टॉपिक पे बात की जाए, लोगों को अवेयरनेस दी जाए, बजाय कि हमारी बच्चियां, जो बच्चे हैं जो घर बैठे होते हैं, अक्सर ऐसी चीज़ों पे अप्लाई कर देते हैं, माँ बाप को परेशान करते हैं। भाई इतने पैसे लगा के अगर हमें नौकरियां मिल जाती हैं तो भाई हमारे मुल्क में बेरोज़गारी ना ख़त्म हो जाए। ठीक है, मोबाइल मेरे ख्याल से आज के दौर में हर किसी के पास है, हर किसी के पास है। लेकिन ये कि आप हर बंदा ही नौकरियां करता फिरे घर में बैठ के सुकून से, और ये ऑफिस ना खुले हुए हों, ये थोड़ी सी ना, हम लोग अक्ल इस्तेमाल नहीं करते हैं। हम लोग बस कहते हैं अच्छा ये चीज़ कर रहा है वो बंदा, चलें इस साइड पे चले जाए। अगर कोई अथेंटिक चीज़ें हैं ना, तो वो बहुत हाई लेवल्स की हैं, और वो पाकिस्तान में अगर आपको कोई कहे कि भाई हम लोग पाकिस्तान से ही आपको काम प्रोवाइड कर रहे हैं, जो बाहर के ममालिक के काम करते हैं ना, वो थोड़े से समझ लें कि फिर भी 50 to 60% आप कह सकते हैं कि वो काम करते हैं। लेकिन वो इतनी फेक में से एक को ढूंढना बहुत मुश्किल है। तो ये था मेरा आज का व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मेरे आने वाली जो वीडियोज़ हैं ना वो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वो टोटली आपके साथ रेसिपी शेयर होने वाली है। अल्लाह हाफ़िज़।